आए दैया। आप कौन? खेलेगा फ्री फायर। शेर काफी ज्यादा गुस्सा हो गया। आए बैगन। आए दैया। धूल उड़ने के कारण शेर के नाक में गुदगुदी होने लगी। किधर है बे? लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ? आए दैया। लड्डू मुझसे लानत है ऐसी जिंदगी पे। हम तुम्हें मारेंगे। आए बैगन। पागल बड़े कहा है? सुअर के पीठ पे बैठे सारे मक्खी अब शेर के पीठ पे आ बैठे। सारे मिलके हमको आए दैया। शेर को खुजाते देख सुअर भी आकर खुजाने लगा। मुझे बवासीर है। आए ये समस्या है। ठीक है भाई, मैं चलता हूँ। ओके ओके बाय। लानत है ऐसी जिंदगी पे। अबे किधर है बे? सारे मिलके हमको पागल बता रहे। जानता ना। आए दैया। टीवी में शेर को एक हिरन दिख जाता है। शेर उस हिरन को टीवी से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा होता है। टीवी में बताया जा रहा था कि शेर कैसे शिकार करता है। ठीक है। ये देख शेर भी काफी ज्यादा मोटिवेट हो गया। आए बैगन। साले मजा। कोई बात नहीं। सह लेंगे थोड़ा सा। सिनेमा में शेर की खूब इज्जत हो रही थी। लोमड़ी आकर रिमोट उठा लेता है और सिनेमा में भोजपुरी लगाने ही वाला था तब। बैगन। ये सब करने आए थे। मगरमच्छ जब तक अपने काम में व्यस्त था तब तक शेर भी पानी पीने के चक्कर में लगा था। आए दैया। शेर पूरा जी जान लगाकर तालाब से पानी खींचना चाहता था। बैगन। पीछे से मगरमच्छ ने शेर को ऊपर खींच लिया। मुझे अपने घर जाना है। तभी शेर को वो बोतल दिख जाता है। आज हम लोग इतना अपने आप में सेफ्टी महसूस। उसने जल्दी से बोतल को मुंह में उठा लिया। डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं। खरा हुआ अरे नहीं। आजा आजा। मजाक बना के रखते हो, भड़वा समझे क्या? बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। अबे किधर है बे? शेर उस लोमड़े को ढूंढने लगा। तभी डांस करने वाले तो पंछी भी दिख गए। राम राम फ्रेंड्स। फिर शेर ढूंढते हुए खाई किनारे आ पहुंचा। अबे किधर है बे? इधर लोमड़ा अपने गुफा से बाहर निकल आगे बढ़ पड़ा। शेर जल्दी जल्दी जमीन खोदना शुरू कर देता है। काम नहीं बन पाया तो शेर पत्थर के पीछे चला गया। डॉन को आए बैगन। लानत है ऐसी जिंदगी पे। मेरे को तो ऐसा धक धक। शेर भी लगातार उस लोमड़े को ढूंढने की कोशिश में लगा था। अबे किधर है? इतना चुभने लगा हूँ। इधर वो लोमड़ा छुप कर सारा करतूत देख रहा था। एक मंत्र मारूं। लोमड़ा पीछे आकर छिप गया। लानत है ऐसी जिंदगी पे। मुझे बवासीर है। जानता ना बाप। जूस पिला दो। मजाक बना के रख। शेर उस लोमड़े को ढूंढने के चक्कर में नीचे आ गया और पत्थर को खींचने लगा। अजीब जानवर है। आए दैया। एकाएक से सारा पत्थर बाहर निकल आया। पत्थर तो बहुत मारे ये जमाने वालों ने। पत्थर आए। से धरा गई। सारे मिलके हमको पागल। नहीं। घोड़ा दौड़ते हुए आकर देखा तो शेर नीचे खाई में गिरा था। क्यों हिला डाला ना। आप कौन? कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं। घोड़ा गाना गाते हुए आगे बढ़ रहा था। बड़ा चोलिया में होता है। आप कौन? खेलेगा फ्री फायर। तेरी माँ की शेर। फिर वो घोड़ा अपने रास्ते चल दिया। पीछे से शेर आकर घोड़े पे चढ़ जाता है। अरे साला तुम लोग पागल है क्या? नहीं। बाप रे। अरे दादा रे। अरे मम्मी रे। शेर खिसकते हुए नीचे चला आया। हाँ सर, आप क्या करना चाहते हैं? पागल बड़े कहा यार। शेर कांपते हुए धरती के अंदर चला जाता है और इधर पहाड़ का सबसे ऊपर वाला पत्थर खिसकते हुए सीधा नीचे आकर गिरता है।